हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे आईए के सिलेबस की। आरएमएसबी आईए के सिलेबस के साथ ये मैंने सिलेबस आपका पहले से निकाल कर रखा है और इसको मतलब जो चीज़ें हैं मैंने उनको हाईलाइट कर किया है। फिर भी हम इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को एक बार पढ़ते जाएंगे, ठीक है। ये 2018 के लास्ट सिलेबस के हिसाब से है। मतलब अभी आरएमएसबी कुछ अपडेट करती है तो आपको सूचित कर दिया जाएगा। ओके, आरएमएसबी के इस सिलेबस के हिसाब से आप इसमें पार्ट दो मतलब दो पार्टों में है। एक पार्ट आपका टाइपिंग है, दूसरा है रिटन एग्जामिनेशन जो कि एमसीक्यू बेस्ड होता है, ठीक है। हाँ, लास्ट 2011 8 तक देखा गया कि आरएमएसबी सारे आरपीएससी को एग्जाम को कराया करती थी जो कि ऑनलाइन हुआ करता था। अब जबकि बाद आरएमएसबी को जब ये दिया गया है, सर दिनेश बोर्ड को जब से दिया गया तब से ये एमसीक्यू बेस्ड होते हैं और ओएमआर होते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम इनके सिलेबस पर। सिलेबस आप देख सकते हैं, थोड़ा सिंपल सा सिलेबस है। एक कंप्यूटर टीचर जो अभी कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर वाली थी उससे तो बेहतरीन सिलेबस है इसका। आपको इसमें देखना है कि रीजनिंग एप्टीट्यूड्स हैं, डाटा इंटरप्रिटेशन है, डाटा सफिशिएंसी है इन पे, और लॉजिकल रीजनिंग पे इन पे आपको ज़्यादा मतलब फोकस करना है, ठीक है। इसके अलावा मैं फोकस करना चाहूँगा कि इंडिया एंड राजस्थान से रिलेटेड करंट अफेयर्स, ये देखिए करंट अफेयर्स। इसके अलावा आप देखेंगे इसमें जनरल नॉलेज आपको पूछी जाएगी। इंडिया और राजस्थान दोनों की पूछी जाएगी इसमें जाकर। इसके अलावा इन्होंने जोड़ा गया है कि मेजर डेवलपमेंट ऑफ इन द फील्ड ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो बेसिकली ये है कि जो भी अभी तक एक साल के अंदर जो भी डेवलपमेंट किया है राजस्थान गवर्नमेंट ने, इंडियन गवर्नमेंट ने आईटी सेक्टर को लेकर, तो उस पर भी हमको इसकी फोकस करना पड़ेगा, इसकी जीके पे थोड़ा फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। और इसमें फिर नॉर्मल देखा जाए तो सिलेबस कॉमन सिलेबस है। इसके अंदर देखोगे आप तो ओवरव्यू है कंप्यूटर का, इनपुट आउटपुट डिवाइस, जो आप कह सकते हैं कि बेसिक जो होता है वो ये बेसिक पार्ट में आप काउंट कर सकते हैं। इसको बेसिक को भी थोड़ा अच्छे तरीके से पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा अपने इस पार्ट को बढ़ेंगे आगे तो आपको इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम के अलावा एमएस ऑफिस की सारी चीज़ें मिलेंगी, जैसे वर्ड हुआ, एक्सेल हुई, पीपीटी के लिए पावर पॉइंट हुआ, ठीक है। इसके अलावा इसमें डीबीएमएस सॉफ्टवेयर को लेते हुए इसके अंदर एमएस एक्सेस जोड़ा गया है। ये देखिए एमएस एक्सेस है साथ में, ठीक है। इसके अलावा इसमें नंबर सिस्टम है। नंबर सिस्टम में आपको 3 मिलेंगे, डेसिमल, बाइनरी एंड हेक्साडेसिमल, ठीक है। इसके अलावा डाटा प्रोसेसिंग कैसे है, कॉन्सेप्ट है। इसके साथ में इन्होंने इंटरनेट टेक्नोलॉजी एंड प्रोटोकॉल इनसे रिलेटेड वैन मैन और सर्च इंजन एंड ऑनलाइन ऑफलाइन मैसेजिंग, जो भी ऑनलाइन ब्राउजर्स हैं, वेब पब्लिशिंग है, वेबसाइट को कैसे क्रिएट करना है, ये सब चीज़ें। साथ में उन्होंने 2 लैंग्वेज और कह सकते हैं अगर HTML टूल को ऐड किया गया है इनके सिलेबस में। साथ ही 2 लैंग्वेज इसके अंदर जोड़ी गई है, जिसमें बता देता हूँ आपको। एक HTML जो लैंग्वेज है, एक ये है, और साथ में सी लैंग्वेज। इसके अलावा इसमें ज़्यादा है नहीं, बस इसके अलावा आपको है ना क्या बोलते हैं इसमें देखना पड़ सकता है। कॉन्सेप्ट है इसके अंदर, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पे आपको थोड़ा फोकस करना पड़ सकता है। साथ में इन्होंने ये देखिए वापस इंट्रोडक्शन टू डेवलपमेंट इन्वायरमेंट, तो इस पे भी आपको फोकस करना है। तो ये सब सिलेबस है। और सिक्योरिटी को लेकर भी इन्होंने सिलेबस में चीज़ें ऐड करी हैं। जैसे आप देखोगे इसमें बैकअप रिलेटेड है, वायरस है, मालवेयर्स हैं, देन इस तरीके के है ना रिस्टोर वगैरह इन्होंने ऐड किया गया है। तो मैं बताया ये पार्ट 1 है आपका जो रिटर्न होगा। सेकंड इसी के अंदर पार्ट 2 आएगा आपका टाइपिंग टेस्ट। ये ओके, ये आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर टाइपिंग की करवाई जाएगी आपसे, ठीक है। इसमें ये नहीं कि आपने हिंदी चाहिए इंग्लिश नहीं, आपको टाइपिंग दोनों पे करनी पड़ेगी। इस तरीके से देखा जाए तो पहला जो पेपर है उसके अंदर 100, ठीक है, 100 क्वेश्चन का पेपर है और 100 ही क्वेश्चन मतलब 100 नंबर का क्वेश्चन है। लास्ट जो 2018 में था उसके अंदर 150 क्वेश्चन आए थे, ठीक है। इस बार देखते हैं, आरएमएसएस भी है, कुछ भी कर सकता है, ठीक है। तो कह रहे हैं कि सिलेबस में थोड़ा अपडेट आएगा। सिलेबस में जैसे कुछ अपडेट आएगा मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा, और इसकी पीडीएफ भी आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अलावा जो लास्ट से जो पेपर हुआ था, लास्ट जो पेपर हुआ था 2018 में, 3 घंटे का पेपर था, 150 क्वेश्चन थे, 100 नंबर का पेपर था। इसी तरह आप टाइपिंग की बात करते हैं, टाइपिंग में हिंदी इंग्लिश आपको दोनों टाइपिंग करनी है, जो 15-15 मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। ये आपका रहा। फिर सिलेबस आपको हिंदी में समझना है तो ये आपका हिंदी में सिलेबस है। इसके अलावा मैंने आपके लिए ये सब लाया टाइपिंग रिलेटेड जो क्वेरी है उसको क्लियर करने के लिए। मैंने ये देखिए ये पीडीएफ आरएमएसएसबी बोर्ड से की वेबसाइट से लाई है, ठीक है। तो देखिए इसके अंदर ये बताता हूँ कि आरएमएसएसबी ने 2018 के अंदर
जो आईए का एग्ज़ाम हुआ था, उसके बाद में पार्ट सेकंड के लिए टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग इन्होंने एक सॉफ्टवेयर मतलब सभी को दिया था। ये देखिए, ये सॉफ्टवेयर पहले हटा देते हैं। हाँ, सॉफ्टवेयर का लिंक देखिए, ये सॉफ्टवेयर दिया गया था। तो ये अपन उम्मीद कर सकते हैं कि जब RMSS भी जब अब ये आने वाले टाइम पे जो वैकेंसी निकालेगी, उसके बाद जब सेकंड जो पार्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट लेगी, तो क्या पता अपना सॉफ्टवेयर वगैरह प्रोवाइड कराएगी। तो इसमें मेन फोकस वाली बात ये है आपको कि आपको इस पे फोकस करना है कि जो फ़ॉन्ट है, फ़ॉन्ट RMSS के लिए निर्धारित किया जा चुका है। तो इस फ़ॉन्ट को नोट कर लीजिए आप सभी, ठीक है? इस फ़ॉन्ट पे ही टाइपिंग एक बार ट्राई करना सीखिए, इस पे थोड़ा इस पे आप सीखिए, इस पे बेटर रहेगा, ठीक है? ये रहेगा जो लास्ट जो एग्ज़ाम हो रहा है आईए का, उसमें इस प्रकार था कि रोल नंबर एक सॉफ्टवेयर दिया गया था, आप टेस्ट मॉक टेस्ट दे सकते हैं इसके अंदर, इस प्रकार था। इसके अलावा बढ़ते-बढ़ते जो भी इसमें जानकारी है आप देखते जाइए, आपको ये पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूँगा। ये 2018 का परफॉर्मा है, हो सकता है आगे वाले टाइम में आनी चीज़ें चेंज हों, मैं आपको इस बारे में अपडेट दे दूँगा। ये देखिए, इन्होंने जो अपने हिसाब से ये चीज़ें इन्होंने सामान्य निर्देश दे रखे हैं। ये देखिए, हिंदी इंग्लिश में आप देख सकते हो, तो 15-15 मिनट का 20 सही शब्द होने चाहिए प्रति मिनट, मतलब हर मिनट के अंदर 20 शब्द सही होने चाहिए। आपको टाइपिंग करनी है 15 मिनट, ठीक है? आपको 15 मिनट टाइप करनी है, इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है? ये आपका फ़ॉन्ट है, फ़ॉन्ट एक बार और देख लीजिए आप, इस तरीके से होगा, ठीक है? अब आते हैं हम इसके सिलेबस पे। सिलेबस मैंने आपको बता दिया है, किस तरह का प्रिपरेशन होगा तो मैं आपको बता दूँगा। बहुत-बहुत धन्यवाद, आपने मेरा चैनल देखा उसके लिए, और आगे भी मैं आपको आईए से रिलेटेड जितनी भी नई अपडेट्स आएगी, मैं आपको इस चैनल पे देता रहूँगा। धन्यवाद।